What was the kind of street food you used to have? ब्रेड पकौड़ा। ऐसा वही कैंटीन में ब्रेड पकौड़ा मिलता था लोहे के टेबल पे, और चाय साथ में। तो कॉफ़ी नहीं थी वहाँ पे कॉलेज में, हंसराज कॉलेज में था मैं। तो आई थिंक वो ब्रेड पकौड़ा बड़ा फेमस होता था एक चटनी के साथ हंसराज कॉलेज का। तो अभी आप डू यू लाइक पकौड़ाज एंड समोसास के अभी आप एकदम यू जस्ट मूव्ड अवे फ्रॉम इट एंड यू आर लाइक नो आई एम ऑन अ डाइट? I'm never on a diet, even when I work out actually, because मेरा खाने का सिस्टम बहुत अच्छा है। मैं दिन में एक बार खाता हूँ, फिर अगले दिन खाता हूँ। तो मैं 12-16 घंटे में सिर्फ 2 बार खाता हूँ, और मैं बीच में कुछ नहीं खाता। मेरा डिसिप्लिन नहीं है, लेकिन मेरी आदत वैसी हो गई। सो मैं खा लेता हूँ, मुझे जो दे दिया जाए उस वक्त। लेकिन ऐसा जैसे मैंने आपको बताया, मैं घर में आऊँ और बारिश हो रही है और मैं कहूँ पकौड़े तलो, तो ऐसा नहीं करता हूँ।